ये फिर से जी जो दरियाओं के इलाके हैं वहाँ पर बादलों ने अपनी पोजीशन जमा ली है और जमकर बरस रहे हैं बादल फिर से। ये ऊपर बाकरा वाली साइड और पोंग डैम पे पानी की सतह तो पहले बहुत बुलंद थी और ऊपर से ये बारिश का सिलसिला जो कल से जारी है। और इधर जो लाहौर डिवीज़न के पास ये भी बारिश काफ़ी ज़्यादा इस तरफ पाकिस्तान के अंदर मुल्तान के आसपास के इलाके से वहाँ भी सैलाब आया, ये बारिश उस तरफ भी हो रही है। और ऊपर ये जेलम और इस्लामाबाद वाली साइड पे और ये मियाँ वाली साइड पे बादल भी काफ़ी ख़तरनाक हैं। और ये नीचे पाकिस्तान के जो नीचे वाले इलाके हैं यहाँ पर भी बादल के काफ़ी गहरे बदले हैं और ये सूरत हाल बन गई है इस बार। ये जो मौसम है यकीन करें ज़िंदगी में ऐसा मौसम नहीं देखा, इतना ख़तरनाक। और नीचे से ये पूरा पंजाब समझें कि डूबा हुआ है पानी से और काफ़ी शदीद नुकसान हो रहे हैं। ऊपर से मौसम काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुका है।